हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। स्वागत है आपका अपने चैनल में। और यहाँ था भाई दूज का दिन, तो मुझे जाना था और यहाँ ये लल्ला को तैयार कर रही थी। तो मैं इनसे कह रही थी तुम जल्दी रेडी हो जाओ, क्योंकि काफ़ी लेट हो चुका था, 1 बज चुका था। तो यहाँ मैं और मेरी बेटी जा रहे हैं। हमें टाइम भी काफ़ी लग गया था उधर स्वीट्स वाले पे। तो मैं आपसे कह रही थी, देखिए हम जा रहे हैं भाई दूज के लिए। और मेरी बेटी थी और वो पीछे से छोटी वाली सब बोल रही थी। और जब मैंने कहा कि आप लोगों से हेलो करवाती हूँ, तो वो पीछे होके छुप गई थी। तो जब मैं वीडियो बनाती तो पीछे से मोटी मोटी हरकतें वो करके लेके पीछे से झांक भी रही है। और जब मैं कैमरा उसकी तरफ कर रही हूँ तो वो छुप जा रही है। तो ये देखिए इस तरह से ये। और मैं दिवाली को नहीं जा पाई थी, तो मैं दिवाली और भाई दूज की गिफ्ट के साथ ले जा रही थी। तो चलिए फिर आराम कर रहे हैं। तो मेरी बेटी गई हुई थी यहाँ मिठाई लेने और मैं उसका कर रही थी वेट, क्योंकि हमारे यहाँ पे एक ही वो है स्वीट्स वाला ओम। तो वो इधर से 15 सेक्टर की तरफ ही है, तो यहीं पर काफ़ी रश था। तो इसी वजह से काफ़ी टाइम लग गया था। उससे ATM वगैरह भी जाना था। तो मैं यहीं गाड़ी में वेट कर रही थी। जब हम आ चुके थे तो बच्चे लगा रहे थे टीका, तो मैं ऊपर लगा के आ चुकी थी। और ये लगा रहे थे क्योंकि बड़े वाले भाई के बच्चों को जाना होता है नानी के घर, और छोटे वालों के यहाँ रीत नहीं है टीके की। तो इसलिए वो कह रहे थे कि जल्दी कर दो, काफ़ी लेट हो ही चुका था, 3 बज गए थे इनको भी। और यहाँ ये सब कर रहे थे। तो वो बोली लाओ मैं भी लगा देती हूँ। तो आशी बोली कि मुझे क्यों लगा रही हो, तो बोली लगा लो ना। मैं कहा लगाओ, अच्छा लगता है लगा हुआ। जैसे वो राखी भी लाती है ना, तो वो पहनाती है सबको, एक दूसरे को। और यहाँ ये छोटे वाले भाई का बेटा है, तो इसका टीका हो रहा था और ये हंस रहा था। इसको थोड़ी सी शर्म सी आती है, तो वहीं कर रहे थे बच्चे अपना एंजॉय। फिर मेरा भाई आ चुका था, बड़ा छोटा वाला। वो ऐसा नहीं है ना कि वो बच्चा खाती है ऐसे चावल। मैंने कहा तुम लोग कर लो, फिर हम लोग भी कर लेंगे। तो छोटे वाले भाई की बेटी ने फिर हम दोनों भाई बहनों की वीडियो बना ली थी। ऊपर नहीं बना पाई क्योंकि उन ऊपर बच्चे ने नहीं बनाई थी, तो नीचे बना दी थी उसने, छोटे वाले भाई की बेटी ने। तो सामने मम्मी बैठी हुई थी और छोटा वाला भाई था। तो यहाँ कर रहे थे हम भाई दूज। और यहाँ फिर नेक्स्ट डे जाना था मुझे, किसी कोई वहाँ बैठते हैं खुर्जा की तरफ, कोई गुरुजी हैं, तो किसी ने बताया था। तो मैं उनसे दवाई लेने गई थी। तो मुझे बहुत ज़्यादा पेन रहता है। जहाँ मैंने आपको कल दिखाया था वीडियो, तो ये दवाई लेकर आए थे। तो मैंने यहाँ डेली यूज़ के पर्पज़ की रख ली है, और बाकी मैंने अभी थैले में डाल दी है कि सारी दवाई एक साथ रखना बेकार ही होगा। तो ये मेरी है और ये मेरी छोटी बेटी की दवाई है, क्योंकि उससे भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम है। तो वहाँ पर पता है क्या था, जो थे ना जो बाबा थे, तो वो अपने आप ही माथे पे हाथ रख के सब कुछ बता रहे थे। और मुझे जो प्रॉब्लम थी रिपोर्ट्स में आई थी, तो वही सब उन्हें बोली। और मेरी बेटी को जो प्रॉब्लम थी वही उन्होंने बताई। तो फिर जो लेके गए थे, तो वो उनको काफ़ी फ़र्क है और वो ठीक हो चुके हैं। तो मैंने कहा चलो लेकर आते हैं दवाई। एलोपैथिक खाने से अच्छा है कि आयुर्वेदिक खा के देखा जाए। तो ये मेरी है बकेट, और ये वाली एक बकेट है जो मैंने खाली करी है। तो ये मैं बना रही हूँ अपनी छोटी बेटी की, दवाइयाँ उसमें रखी रहेंगी ना, तो फिर खाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। और यहाँ पड़ा है अभी सारा काम। तो मुझे हो रहा है अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। तो मैंने अभी फर्स्ट डोज खाई है दवाई की, और बहुत ज़्यादा पेन है। तो मैं पहले थोड़ा सिमटी कर लेती हूँ, तो फिर थोड़ा रेस्ट करती हूँ, क्योंकि काफ़ी लंबी कल था भी काफ़ी लंबा टाइम, 2-3 घंटे लग गए थे। तो मैं आपको खा के बताऊंगी। अगर आपको चाहिए उनका, मुझे आराम आएगा तो मैं बता दूंगी। तो मैं एड्रेस डाल दूंगी, अगर कोई जिसको चाहिए तो आप भी वहाँ से दवाई ले आइएगा। और काफ़ी अच्छा मतलब जो भी मेरे साथ गए थे उनको बहुत सारी प्रॉब्लम थी, तो वो ठीक हुए हैं। तो शायद जैसे मैं खुद को देखूँगी, मुझे फ़र्क पड़ेगा तो मैं आपको भी फिर वो नंबर दे दूँगी और एड्रेस दे दूँगी। और यहाँ मैं गमलों में पानी दे रही थी थोड़ा। मैंने कहा पानी दे देते हैं। वैसे मेरी बॉडी में इतना पेन था, इतना ज़बरदस्त पेन था ना, क्योंकि 3 घंटे नहीं और लग गए थे हमें, 6 घंटे लगे थे, 6-7 घंटे। और यहाँ मैं नाश्ता बना रही थी, क्योंकि काम तो करना ही होता है। और बड़ी वाली बेटी घर पे नहीं थी, तो मैंने यहाँ बनाए थे टिंडे, और दूध वाले पतीले में ही मैंने आटा मल लिया था। और यहाँ ये प्याज और एग वगैरह के छिलके होते हैं ना, तो मुझे किसी ने कहा था पानी में भिगो के रख दिया कर, और उस पानी को ना इनको निकाल के वो पानी गमलों में डालो तो पौधे पनपते हैं। यहाँ मैं नाश्ता कर रही थी कि दवाई खानी थी मुझे। और यहाँ मैंने पौधे से वही दिखा रही थी कि इनको मतलब मैं इनमें वो पानी थोड़ा थोड़ा करके डाल देती हूँ सारे गमलों में। तो मुझे क्लिप डाले मतलब काफ़ी दिन हो गए थे, ये सब क्लिप मेरे पास पड़ी हुई थी। और मैं आपको बता दूँ कि मैं डाल रही हूँ तो मुझे 2-3 दिन मतलब हफ्ता भर हो चुका है दवाई खाते हुए, हफ्ता 1.5 हफ्ता। तो मुझे काफ़ी आराम है उस दवाई से, वरना पहले मैं इतनी थकी सी रहती थी और मेरी आइज़ में स्वेलिंग वगैरह सब रहती थी। और जब से मैंने उनकी दवाई खाई है, वो कुछ पानी भी देते हैं कट करके,
मैं वैसे विश्वास नहीं करती, लेकिन मैंने खुद से ट्राई किया है तो मैं आपको बता रही हूँ। जिसको जैसी भी प्रॉब्लम हो, वहाँ पे कैंसर पेशेंट भी ठीक हो रहे थे। एक बंदे को तो उन्होंने बोल दिया था कि तुम बीड़ी पीते हो, तुम्हें आराम नहीं है, तुम बीड़ी पीना बंद कर दो, और उनको कैंसर था। वहीं पे उन्होंने उसकी खून की उल्टियाँ करवा दी थी। और यहाँ मैं बना रही थी चाँप, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या बनाऊँ, तो मैंने यहाँ चाँप फ्राई करी। और आपको पता है, और इसकी सब्ज़ी नहीं बनाई थी हमने मसाला डाल के, मैंने और मेरी छोटी वाली बेटी ने खा ली थी, क्योंकि बहुत अच्छी लगी थी खाने में। और यहाँ पर जो अचार था मैंने दिखाया था आपको एक बार, वो डला हुआ था, तो बस वो भी ख़त्म होने के उस पे है। और यहाँ ये दूध है, तो जैसे कि आपको पता ही है विंटर में बादाम वगैरह सब अच्छे होते हैं, तो दूध वैसे मेरे बच्चे नहीं पीते हैं, तो मैंने यही रख दिया। और मैंने कहा चलो इसमें बादाम वगैरह डाल के और इसको दे दूँगी, खसखस और बादाम की वो बना दूँगी गर्म दूध। तो ये काफ़ी देर से उबल रहा था, आधा हो गया था, तब मैंने इसके अंदर ये बादाम वगैरह सब डाल दिए थे। और यहाँ ये बर्तन थे जो कि मुझे लगाने थे, और मुझे मेरे को था कि मैंने उस दिन अपनी बेटी से बात नहीं करी थी। 8 बज गए थे, वो लखनऊ ऑडिट पे गई हुई थी, तो मैं कहा चलो उससे बात करते हैं कि वो कहाँ पर है, क्या है, क्योंकि वहाँ पर बात करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो वो बोली कि मैं आपको फ्री होकर ना खुद करूँगी। तो आज उसका कॉल नहीं आया था, मैंने कॉल किया तो वो हंसने लगी, कहती है मेरा मन नहीं था आपको बताने का। मैंने बता दिया मम्मा, मैं आ रही हूँ, रास्ते में ही हूँ। और यहाँ मैंने छीले थे लहसुन, तो ये मैं मल रही थी आटा, क्योंकि ये रात में तो मुझे होता है ताज़ा आटा मलो, तो मुझे वो अच्छा लगता है। और ये अदरक कह रही हूँ आपसे, ये सॉरी बादाम और खसखस का पेस्ट था जो मैंने इस दूध में डाल दिया था। तो वो आ रही थी, उसको भी थोड़ा कोल्ड था और बुखार भी हो गया था थकावट से, और इनको भी खांसी आ रही थी। तो मैंने कहा ये खाएंगे गर्म चीज़ें तो गले को आराम मिलेगा। और ये कह रही थी मैं पापा से छुप रही हूँ, तो ये बोल रही थी मैं कोने में चली जाऊँ, क्योंकि आ चुके थे, बेल बज रही थी, तो ये छुप रही थी पापा से। और यहाँ ये लाई थी बिस्किट्स, और ये बिस्किट इनको इतने पसंद नहीं आए थे, क्योंकि ये बिस्किट लवर हैं, मुझे इतने पसंद नहीं है बिस्किट वगैरह। तो ये थोड़े मीठे कम थे, और इनको मीठे ज़्यादा चाहिए होते हैं, ये बेकरी के खाते हैं। और मेरी बेटी खाती है वो जो दूसरे वाले आते हैं ना, वो जो नॉर्मल होते हैं जैसे क्रैक जैक वगैरह, तो उससे ये वाले पसंद आते हैं। और यहाँ ये बिस्किट थे, मैंने इसको कहा चलो संभाल के रख लेते हैं। और यहाँ मैं बना रही थी, जैसे मैंने बताया, अदरक लहसुन का छौंक बना रही थी मैं। और ये सर्दियों में इतना फ़ायदा करता है, आप ट्राई कीजिएगा। अगर आपको खांसी है या कुछ है तो ये बहुत जल्दी आराम देता है। तो मैंने इसमें ज़रा सा ही अदरक डाला था, लहसुन मैंने ज़्यादा डाले थे, 2-3 वो थे बंच थे लहसुन के। और यहाँ मैंने ऑयल रख दिया था, ऑयल में नहीं, मैंने देसी घी में बनाए थे, कि जब बना रहे हैं तो फिर अच्छे से अच्छी चीज़ उतर जाए ना, तो आराम तो तभी मिलेगा। और यहाँ मैंने डाल दिया था जीरा, और मैं भूल गई थी कि गैस मेरी सिम पे थी, तो मैंने उसको फ्राई किया कि जीरा थोड़ा चटकने तक ऑयल को मैं गरम कर लूँ, घी को। तो बस वो गरम ही हो रहा था। और यहाँ मेरा जो पेस्ट था अदरक लहसुन का, वो बन के तैयार था, तो मैंने वो इसके अंदर ऐड कर दिया था कि ताकि वो हो जाए। और मैं इसको बहुत अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई करती हूँ। और प्लीज़ मेरी वीडियो को फुल वॉच किया कीजिए, और वीडियो को एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब दे दीजिए। और आप बताइए मेरी वीडियो में क्या कमी लगती है आपको, तो मैं कोशिश करूँगी उसको सुधारने की। तो बस यहाँ पर मैं कर रही थी, अदरक लहसुन का पेस्ट थी वो फ्राई कर रही थी, तो मैंने पहले गैस सिम पे कर दी थी। और आप हो सके तो ये नॉन स्टिक में ही करिएगा, वरना दूसरी जो कढ़ाई वगैरह होती है ना, उस पर लहसुन चिपकने लगता है, और गीला होता है तो वैसे ही जल्दी चिपकता है। तो यहाँ पर ये अच्छी तरह ब्राउन हो चुका था, तो मैं ब्राउन होने के बाद में इसमें मसाले ऐड करती हूँ। तो मैंने यहाँ पर नमक और क्या कहते हैं हल्दी और मिर्च डाल दी थी। आप चाहें तो अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं, तो मैंने कम ही डाली थी, क्योंकि स्ट्रॉन्ग होता है अदरक भी और लहसुन भी। तो मैंने मिर्च कम ही डाली थी और हल्दी डाली थी। फिर मैंने इसको अच्छे से भून लिया था, क्योंकि मेरे हस्बैंड को हल्की सी भी हल्दी की कच्ची स्मेल आती है तो वो पसंद नहीं करते। तो मैं कहा चलो पहले मसाला पका लेती हूँ मैं अच्छे से, उसके बाद ही इसमें पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ ये अच्छे से हो चुका था, 5-10 मिनट हो चुके थे, फिर मैंने इसमें पानी मिला दिया था। और साथ में मैंने कहा कुछ और सब्ज़ी तो बनानी ही पड़ेगी, कहीं ये ना हो कि सिर्फ अदरक लहसुन का छौंक ही दे दिया, क्योंकि सुबह ही खाते हैं और लेके जाते हैं, वो टिफ़िन भी ठंडा हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर ये क्या कहते हैं पकौड़ी होती है रायते वाली, उसकी सब्ज़ी बना ली थी, वो भी पसंद करते हैं घर में, और कभी कभी तो चलती ही है। तो और यहाँ मैं बना रही थी रोटी, क्योंकि इनको आ रही थी नींद और काफ़ी लेट हो चुका था, 10:30 बज गए थे। फिर इनकी आँख जल्दी खुल जाती है सुबह में, तो मैंने कहा चलो खाना फटाफट दे देती हूँ इनको। हम लोग तो आराम से बाद में खाते रहते हैं, 12 बज जाते हैं हम लोगों को, 12-1 सोते बच्चे और मुझे। हम लोग बातें करते हैं या फ़ोन पे जो करना होता है काम वगैरह वो कर रहे होते हैं। तो बस यहाँ मैं बनाती चपाती, और ये तवा जो है ना मेरा काफ़ी मोटी तली का है, तो इसमें टाइम लगता है गर्म होने में।
तो मैंने ठंडे ही उस पर डाल दी थी, तो इसको टाइम लग रहा था गर्म होने में। लेकिन रोटी वगैरह इस पर काफ़ी अच्छे से बनती हैं और जलती नहीं है जल्दी से, क्योंकि मोटा तल्ला होता है तो फिर चीज़ फिर अच्छी ही बनती है ना उस पर। तो बस मैंने इनके लिए फटाफट से चपाती बनाई। मैं कहा कहीं अंदर से आवाज़ मारे, उससे पहले मैं इनको खाना दे दूँ कि खाना तैयार है। और फिर मैंने बस रोटी सीख ही चुकी थी, तो मैंने छोटी बेटी को आवाज़ मार रही थी, ये आ जाओ और पापा को खाना दे के आ जाओ। तो वो बस सुन के ना थोड़ा सा कभी कभी इग्नोर कर देती है। तो फिर जब मैंने उससे बुलाया तो आ गई। और फिर ये था अदरक लहसुन का छौंक, रोटी और वही पकौड़े की सब्ज़ी। तो बस इनको मैं खाना दे चुकी थी और हम भी खाना वगैरह सब खा चुके थे। काफ़ी लेट हो गया था, जैसे मैंने 10:30 तो मैंने इन्हीं को दिया था खाना, क्योंकि लेट दुकान से भी लेट आते हैं, 10 बज जाते हैं, पौने 10, 10, सवा 10 ऐसे में आते हैं। और यहाँ बस मैं किचन क्लीन कर रही थी। किचन काफ़ी मैसी हो चुका था। जो मेड है वो इतने अच्छे से साफ़ नहीं करती है, वो सामने सामने तो कर जाती है। जब मैंने गैस के साइड पर हाथ मारा तो मुझे वहाँ पे गंदा सा लगा, कुछ जैसे कुछ चिपका हुआ सा है। तो मैंने कहा चलो पहले आज ना इसे झूने और सर्फ से साफ़ कर देते हैं। और 12 ही बज रहे थे, तो मैंने कहा जब सुबह में उठूँगी ना और किचन क्लीन मिलेगी तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जब किचन क्लीन होती है सुबह में उठ के। और बर्तन वगैरह सब धुले हुए, मतलब धोने नहीं है कि वो आके धोएगी, तो मैंने जैसे नॉन स्टिक वगैरह के होते हैं तो वो धो के रख लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने काफ़ी अच्छे से जो इधर ही गंदगी थी सारी, फिर मैंने हाथ मारा था इस तरफ, मुझे ना कुछ दरदरा सा लगा जैसे कुछ चिपका हुआ सा है। तो मैंने फिर झूना से लेके स्टील वाले पहले उससे साफ़ किया, फिर दूसरी जगह से मैंने इसको साफ़ किया था अच्छे से। तो और सुबह में सुबह सब्ज़ी वगैरह ख़त्म थी, क्योंकि बेटी और मैं ही जाते हैं सब्ज़ी लेने। वो 2-3 दिन से घर पे नहीं थी, क्योंकि इनको लेट हो जाता है 10 बजे, फिर कहाँ सब्ज़ी लेने जाएंगे। तो मैंने अभी सब्ज़ी नहीं लाए थे और हम यहाँ बर्तन वगैरह ला रहे थे, तो मैंने कहा चलो। और पीछे से जो आपको वॉइस आ रही है तो वो सब्ज़ी बन रही है, तो सॉरी माइंड मत कीजिएगा, वो उसकी है। और यहाँ पर बस मैं अचार वगैरह सब रख रही थी, और दही वगैरह था उसे भी जगह पे रखना था मुझे, और किचन भी क्लीन अच्छे से करना था। और सुबह के लिए मैंने कहा चलो राजमा ही भिगो लेंगे, क्योंकि कोई और सब्ज़ी थी नहीं। तो इसमें टाइम लग गया था, क्योंकि पहले झूना हमारा, फिर मैंने इस पर पहले स्टील का झूना, फिर दूसरा वाला झूना, और फिर मैंने कपड़े से साफ़ करी थी। और पीछे टाइल्स वगैरह थी, उन पर भी काफ़ी गंदगी हो रखी थी, जैसे ऑयल वगैरह की छींट हो रही थी। सामने बोलो तो साफ़ हो जाता है, वरना पीछे से वो नहीं करती है साफ़। और कोशिश अब कितना मतलब जितना हो पाता है उतना मैं उससे खड़े होकर साथ में घूम के काम करवा लेती हूँ। नहीं तो जहाँ अब आज किचन की वो मैंने बैल्कनी छोड़ दी थी, तो उसने अच्छे से साफ़ नहीं करी। तो बस वही तरीके साथ के साथ करनी पड़ती है, फिर बाद में, वरना मुझे होता है गंदा दिख रहा होता है तो मुझे होता है कि मुझे खुद से करना है। तो बस वही सब मैं कर रही थी कि सीमेंट दूँ अच्छे से, और ना सीमेंट यहाँ पर ये सामान था वो सब सेट करना था। इसका जो कैप था वो गिर गया था, तो इसमें ऑयल भी भरना था। तो मैं कहा चलो ऑयल तो मैं बाद में भर दूँगी, क्योंकि मैं काफ़ी थक चुकी थी, क्योंकि अभी दवाई खाते हुए बहुत मतलब हो चुका है टाइम, मुझे एक मतलब हफ्ते से ज़्यादा हो चुका है, और मुझे फ़र्क है काफ़ी। लेकिन फिर भी थोड़ा सा तो रेस्ट होता ही है ना कि करना है। और ज़्यादा देर खड़े होकर अभी थक जाती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ दवाई खाते हुए, मुझे 1-1.5 हफ्ता ही हुआ है। तो वही मैं साफ़ करी थी, और ये सारा कूड़ा वगैरह सीख में फंस जाता है तो फिर प्रॉब्लम आती है सीख में। तो मैं ऐसी कोई सब इकट्ठा कर रही थी। फिर राजमा वगैरह थे जो भिगोने थे मुझे, तो मैंने वही करा। मैंने कहा चलो फटाफट से राजमा भिगो लेते हैं। तो बस यहाँ पर किचन क्लीन हो चुका था, और राजमा जो थे वो भी मेरे उबल चुके थे। और मुझे करनी थी, क्या कहते हैं, दवाई भी खानी थी, जो कि मैं भूल गई थी दवाई खाना। और फिर मैंने कहा चलो दवाई खा लेते हैं। और दवाई खाने के नाम पे ना कुछ होता है, क्योंकि सुबह में खानी होती है। मुझे 10 तो उन्होंने दी है वो गोली है, और एक मेरी अपनी थायराइड की होती है, 11 सुबह खानी होती है, और 8 मुझे रात में खानी होती है। तो चलो कोई बात नहीं, आराम तो आ ही रहा है ना। और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच किया कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और वीडियो को फुल नहीं तो कम से कम 3-4 मिनट तो देखा कीजिए। और ये एप्पल था जाता वो प्रसाद में था, जो उन गुरुजी ने दिया था, तो मैं दिखा रही थी। देखो ये गोलियां हैं, अभी और खानी थी मुझे, तो बस वही खा के। और आप सबको बाय।